क्या आप भी डीएचए लाहौर में अपना प्लॉट लेने का सोच रहे हैं? तो बजट आपका होगा। प्लॉट हम आपको पोजेशन प्लॉट प्रोवाइड करेंगे डीएचए फेज 6 और फेज 7 में। वेलकम टू लाहौर रियल एस्टेट। मोहसिन जकी लाहौर रियल एस्टेट के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ। मेरा नंबर है +923224222098। जैसा कि आप जानते हैं, मैं लाहौर रियल एस्टेट के प्लेटफॉर्म पे प्रॉपर डीएचए फेज 6 और फेज 7 को प्रॉपर डील कर रहा हूँ, और मेरी वक्तन फवक्तन फेज 6 7 के हवाले से वीडियोज आती रहती हैं। मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने क्लाइंट्स को तमाम अपडेट्स अपनी हर वीडियो में देता रहूँ। आपका भी कोई सवाल हो तो आप एनी टाइम मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे, ऑन रेगुलर कॉल पे। मैं एनी टाइम आपके लिए अवेलेबल हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे कि आपको कम बजट में प्लॉट कहाँ पे मिलेगा और मार्केट ट्रेंड इस वक्त पे क्या चल रहा है। आज 19 जून बरोज जुम्मा के दिन को ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और माशाल्लाह मुहर्रम शरीफ भी चल रहे हैं। ये जो 10 दिन है, इस दौरान मार्केट थोड़ी सी स्लो रहेगी, क्योंकि मुहर्रम के ये जो शुरू वाले पहला अशरा है, इसमें मार्केट में लोग सेलिंग बाइंग नहीं करते एहतरामन। ये थोड़ी सी मार्केट इसमें स्लो रहेगी। और जो बजट गवर्नमेंट ने फेडरल गवर्नमेंट ने बजट दिया है, वो भी उसकी इम्प्लीमेंट जो होगा वो 1 जुलाई से बाद होगा, क्योंकि सेलर पार्टी के लिए और परचेजर पार्टी के लिए दोनों के लिए बड़ा रिलीफ दिया गवर्नमेंट ने। जैसे कि सेलर टैक्स 4.5% से 2.75% हो गया, और इसी तरह परचेजर टैक्स 1.25 हो गया 1.5% से। तो फेज 7 में आज भी आपको 2 करोड़ 50 लाख का एक कनाल का पोजेशन प्लॉट मिल जाता है, जिधर आप फौरी अपना घर बना सकते हैं। और मैक्सिमम ऑनवर्ड आप अच्छा प्लॉट की तरफ जाते हैं तो आपको मैक्सिमम 5.5 6 करोड़ रुपए तक फेज 7 में आपको अच्छा प्लॉट मिल जाता है। इसी तरह अगर आप 5 मरले में जाते हैं फेज 7 में, 5 मरले का प्लॉट आपको मिनिमम जो कि नॉन पोजेशन है, वो आपको 50 लाख से लेके 70 लाख की ब्रैकेट में आपको 5 मरले का ये नॉन पोजेशन प्लॉट है। जो पोजेशन प्लॉट आपको फेज 7 में 5 मरले का, वो तकरीबन 1.5 करोड़ से लेके 1 करोड़ 70 से 75 की ब्रैकेट में आपको 5 मरले का पोजेशन प्लॉट मिलेगा। और अगर हम 10 मरले की बात करते हैं, तो 10 मरले का प्लॉट आज भी आपको फेज 7 में 1 करोड़ 70 लाख से लेके मैक्सिमम कोई 3 सवा 3 तक आपको 10 मरले का पोजेशन प्लॉट मिलता है। और अगर हम 2 कनाल की बात करते हैं, तो 2 कनाल का प्लॉट आपको मिनिमम 7.5 करोड़ से लेके ऑनवर्ड 9 साढ़े 9 करोड़ की ब्रैकेट में 2 कनाल का प्रॉपर आपको रेजिडेंशियल प्लॉट मिलता है। अगर हम 4 मरला कमर्शियल की बात करते हैं फेज 7 में, तो 4 मरला कमर्शियल आपको फेज 7 में मिनिमम 2 करोड़ 50 लाख से लेके मैक्सिमम आपको कोई 8.5 9 करोड़ रुपए के ब्रैकेट में आपको 4 मरला पोजेशन प्लॉट मिलता है कमर्शियल का। और इसी तरह 8 मरले का जो पोजेशन प्लॉट है, वो आपको मिनिमम 4.5 5 से लेके ऑनवर्ड तकरीबन आपको 12 14 करोड़ रुपए में आपको 8 मरले का कमर्शियल प्लॉट मिल जाता है। और अगर हम घरों की बात करते हैं, तो फेज 7 में आपको मिनिमम जो कि पुराने घर होंगे वो कनाल के, आपको मिनिमम तकरीबन 9 करोड़ से लेके और 8.5 9 करोड़ से लेके ऑनवर्ड 15 16 करोड़ रुपए तक आपको ब्रांड न्यू घर कनाल का मिल जाता है। तो इस टाइम पे क्लाइंट का जो रुझान है वो फेज 7 की तरफ है, क्योंकि 9 प्रिज्म में भी आबादी नहीं है। जो क्लाइंट फौरी घर बनाना चाहते हैं, उनके लिए फेज 7 वाहिद ऑप्शन है, जो कि उनके बजट में भी आती है, और आप वहाँ पे फौरी अपना घर बना सकते हैं। अगर हम बात करते हैं फेज 7 की फाइल्स की, तो फेज 7 की आज करंट मार्केट में फाइलें अवेलेबल हैं, जिसमें 5 मरला 7 मरला रेजिडेंशियल और 4 मरला कमर्शियल फाइल अवेलेबल है। जिसमें 5 मरला की प्राइस की बात करते हैं, तो 33.5 से 34 लाख रुपए की प्राइस है। और अगर हम 7 मरला फाइल की बात करते हैं, उसकी तकरीबन 46 से 47 लाख रुपए की प्राइस है। और अगर हम 4 मरला कमर्शियल फाइल की बात करते हैं, तो 1 करोड़ 40 से 1 करोड़ 45 की ब्रैकेट में 4 मरला कमर्शियल फाइल आपको मिलती है। और ये बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट है। जो लोग फेज 10 की तरफ जा रहे हैं या 9 प्रिज्म में प्लॉट लेके रख रहे हैं, उनके लिए एक बेस्ट मौका है। वो फेज 7 में फाइल लेके अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं फेज 6 की। फेज 6 में आज भी आपको मिनिमम प्लॉट मिल जाता है 4 करोड़ रुपए से लेके मैक्सिमम ऑनवर्ड तकरीबन 8 साढ़े 8 करोड़ की ब्रैकेट में मिलते हैं। जो कि फेज 6 का एन ब्लॉक है, वहां पे आज भी आपको 3.5 और 4 करोड़ की ब्रैकेट में प्लॉट मिल जाएंगे। तो जो लोग बजट कम है और वो फेज 6 में रहना चाह रहे हैं, उनके लिए फेज 6 का सेक्टर एन इस टाइम पे वाहिद ऑप्शन है। सेक्टर सी में भी कुछ प्लॉट्स अवेलेबल हैं, जो कि आपको 3.5 से 4 की ब्रैकेट में आपको प्लॉट मिल जाएंगे। तो आप अभी भी अपना टाइम वेस्ट ना करें। अगर आप कुछ बाय करना चाहते हैं, तो ये बेस्ट मौका है। ना कि आप 1 जुलाई के बाद सोचते रहें कि अब प्राइस कम होगी, 1 जुलाई के बाद आपको इस प्राइस पे कोई चीज नहीं मिलेगी, क्योंकि टैक्स का इम्प्लीमेंट वो 1 जुलाई के बाद होगा। जैसे ही 1 जुलाई के बाद टैक्स जो रिलीफ मिला गवर्नमेंट की तरफ से, जब उन पे इम्प्लीमेंट होगा, तो तब आपको ये प्राइसेस नहीं मिलेंगी। तो ये बेस्ट टाइम है। अगर आप अभी भी कोई चीज बाय करना चाहते हैं, तो आप वेट ना करें। आप आज ही मुझे कॉल करके अपना प्लॉट बुक कर सकते हैं। आप फेज 6 7 के हवाले से कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, कोई असेसमेंट लेना चाहते हैं, या अपना कोई प्लॉट विजिट करना चाहते हैं। जैसे हमारे ओवरसीज क्लाइंट है, वो पाकिस्तान नहीं आ सकते या नहीं है, इस टाइम पे पाकिस्तान पे मौजूद नहीं है। अगर वो अपना प्लॉट विजिट करना चाहते हैं, तो वो मुझे अपने प्लॉट का नंबर बताएं, उनका मैं आपको जाके वीडियो बना के, ड्रोन व्यू बना के तमाम ब्लॉक का मैं आपको उसका प्रोवाइड कर सकता हूँ। अगर आपका कोई ऐसा सवाल जो कि मैंने इस वीडियो में ना बोला हो, आप एनी टाइम मुझे कॉल करके मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा नंबर नोट कर लें, +923224222098। हमारे लाहौर रियल एस्टेट के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, ताकि मजीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंची जा सके। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।